પોસ્ટમોર્ટમ અર્થે મોકલી દઈ ગણતરીના સમયમાં ચારેય આરોપીઓની અટકાયત કરીને વધુ તપાસ હાથ ધરી છે લિંબાયત પોલીસ મથકેથી મળતી વિગતો અનુસાર મૃતક અબ્દુલ કરીમે ચારેય દિવસ અગાઉ ઘર સામે રહેતા બાળકોને ના પાડી દીધી હતી જેની અદાવત રાખીને જ પપ્પુએ બબાલ કરી હતી બાદમાં તેના સાથીઓને લઈને આવ્યો હતો અને ઘર સામે જ ચાર રસ્તા પર તીક્ષ્ણ હત્યારથી હુમલો કરી દેતા અબ્દુલનો મોત થયું હતું સમગ્ર મુદ્દે ગુનો નોંધીને ચારે ને ગણતરીના સમયમાં ઝડપી લેવામાં આવ્યા હતા મૃતકના પિતાએ કહ્યું કે અમારી એક જ માંગ છે કે પપ્પુ સહિતના ચારે ને ફાંસીની સજા થવી જોઈએ ये आपका नाम कौन सी है क्या रहने का क्या घटना हुई महाराज ग्यारह अड़सठ का रूम है जो तो पोथड़ी नहा रही थी छोटे बच्चे जो है तो लोग आए दरवाज़ा खोल के अंदर खड़ी लगा दिए छोकरा तो जो है तो उसको डांट रहा था जो है तो ऊपर क्यों गया जो है तो पप्पू जो है बाहर दूर पे खड़ा था वो आया डायरेक्ट आंग में घुस भुछ गया घुसने के बाद में जो है तो वो... चला गया फिर उसके बाद में गाली गलोज कर दिया छोरा मेरा कुछ बोला तू क्यों गाली दे रहा भाई तो फिर जो है तो वो और रंग में घुसते जा रहा और जो है तो परसों के दिन वो जो है तो छोकरे लोग को लेके आया जो है तो हम लोग को तो जानकारी हम लोग बैठे थे दरवाजे में तो वो जो है तो, जो है तो एक भाई नाम पूछा तो घर वाले ने बता दिया वो दुकान पर खड़ा है फिर उसके बाद में जो है तो डायरेगा जो है तो मारना चालू हो गए अगर हमको जानकारी होती हम कहीं भगा दिए होते कितने लोग थे लोग कौन कौन था अब खाली पप्पू को पहचानते वो बाकी किसी को पहचानते नहीं वो लोग बाहर से लेके आया था इधर कि से मारे थे अब जो पीट तो पीट के मारे जाए तो इधर चाकू मार दिए फिर आगे क्या है? वो वहीं गिर गया जो है तो वहीं खलास हो गया था जो है तो लेकिन मारने शांति शांति के, शान, के लिए जो है तो वो मेडिकल में भर्ती हो गए वो कल रात में जो है तो बता दिया हो हो गए अभी जो है तो क्या चाहते हो अभी अभी चाहता हूँ पप्पू को सजा हो पप्पू को नहीं सबको चार को चार दिन को बोलो को पहचानता नहीं बोलो क्या बताएंगे चार चार तो ખૂબ જ ટૂંકા સમયમાં માતૃભૂમિ ન્યૂઝ ઓટીટી પ્લેટફોર્મ અને મેગાસિટીમાં કેબલ નેટવર્ક સાથે જોડાઈ જશે તો જોતા રહો માતૃભૂમિ ન્યૂઝ